ट्रक गुजर रहा है ना, है पीछे टोक्यो की तरह दूसरा ट्रक एक्सीडेंट हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह सेंटर सानू कंफर्म हो गया है, यही सेंटर अपना, हूँ कोई टेंशन नहीं, हूँ ही चल दें। अस्सलाम वालेकुम जनाब, की हाल है? ठीक ठाक हो? और ठीक ठाक ही होना चाहिए है, तो अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी दुआ नाल थोड़ा भाई भी बिल्कुल ठीक है। तो शुरू कर दें अपना आज का मज़ेदार व्लॉग, लेकिन व्लॉग शुरू होने से पहले जल्दी तो मेरे विटामिन एस पूरे कर दो, विटामिन एस मतलब सब्सक्राइब, और सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, और ताकि थोड़े और मेरे दरमियान का फासला कम हो सके। और शुरू कर दें अपना आज का मज़ेदार व्लॉग। तो पहले जनाब तुम देखो सुबह सुबह का टाइम है, सूरज इस तरफ तलू हो रहा है इस तरह, और बड़ा ही खूबसूरत मौसम है, हवा चल रही है, मैं जा रहा हूँ अपनी मॉर्निंग वॉक पे। तुम देखो रेंट वाली मार्केट से, कार रेंट वाली मार्केट से मैं, लेकिन हूँ नहीं इतों, मैं सीधा जाके रोड पे निकलूंगा और फिर अपनी कैंची मोड़ इधर जाएंगे और उसे देखेंगे कार जाना है या फिर आगे कोई किसी नई जगह पे जाना है, लेकिन हम ही देखने। तुम्हें कहना है हर दिन मेरी वॉक इसी रेंट वाली मार्केट से हो रही होती है, क्योंकि यह आँधी रस्ते से अपने, वैसे तो मैं कैंची मोड़ पर भी फिर रहा होंगे वहाँ अक्सर, उत्थे भी वॉक करते हैं, लेकिन मैं कहना चलो यार थोड़ा जहा ट्रिप अपना बड़ा हो जाए, इस करके मैं इस मार्केट की तरफ आ जाता वा, तो इतों फिर अपने कैंची मोड़ की तरफ चले जाते हैं अभी, सिर्फ यही वजह है, नहीं तो और कोई वजह नहीं है। बाकी जरा अपनी कर रहे हैं वॉक अपनी, और मज़े तो चल रही होनी वॉक, और ठंडी ठंडी हवा भी चल रही है, लेकिन ऐसा ऐसा जैसा जैसा सूरज अपनी तपिश दिखाएगा हवा भी गर्म हो जाएगी। जनाब मंडे है, हफ्ते का पहला दिन है, तो कोशिश करांगे अपना आज का दिन अच्छा गुजरे, ताकि अगर पूरा हफ्ता अच्छा गुजर सके, और जड़ा ना जी कोशिश करो मूड अच्छा रखो अपना, अच्छा रखना होता तो थोड़ा जहा मुश्किल है, लेकिन कई चीज़ों से कंप्रोमाइज़ करके अपना मूड अच्छा रख सकते हैं। जनाब साडा तो भाई मूड अच्छा चल रहा है, और इसी करके वॉक पर आते हैं ताकि जरा मूड शूड फ्रेश हो जाए, सुबह सुबह उठ के नमाज वगैरह पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अपनी वॉक हो जाती है और अल्हम्दुलिल्लाह दिन अच्छा गुजर जाता है। ਸੀ ਕੱਲ ਵਾਲਾ ਵਲੌਗ ਦੇਖਿਆ ਹੈਗਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ, ਕੱਲ ਵਾਲੇ ਵਲੌਗ 'ਚ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸੈਂਟਰ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀ ਦੂਸਰੇ ਪੇਪਰਾਂ ਦਾ, ਫਿਜ਼ਿਕਸ ਔਰ ਕੈਮਿਸਟਰੀ ਦੇ, ਤੇ ਗੂਗਲ ਤੋਂ ਮੈਂ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਚੈੱਕ ਕੀਤੀ ਸੀ ਔਰ ਗੂਗਲ ਨੇ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਗਲਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਗਲਤ ਸਕੂਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਔਰ ਲੇਕਿਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਜਾਂਦੇ ਨਾ ਫਿਲਟਰ ਤੇ, ਉੱਥੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੈ ਸਕੂਲ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਜ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣਾ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਾਂਗੇ ਸੈਂਟਰ, ਤਾਂ ਕਿ ਤਸੱਲੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਆਪ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਆਪਣਾ ਕੈਂਚੀ ਮੋੜ, ਨੰਨਾ ਮੁੰਨਾ ਜਿਹਾ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਕੈਂਚੀ ਮੋੜ ਆਪਣਾ ਜੀ, ਲੇਕਿਨ ਮਹਿੰਗਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਈ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਥੋੜੇ ਰੇਟ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਡਬਲ ਰੇਟ ਤੇ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਜਨਾਬ ਆਫਟਰ 20 ਮਿੰਟਸ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਤਕਰੀਬਨ 20 ਮਿੰਟ ਦੀ ਵਾਕ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ। ਜਨਾਬ ਹੁਣੀ ਮੈਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਜੀ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਫਿਲਟਰ ਤੇ, ਫਿਰ ਨਾਲੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਆਪਣੇ ਸੈਂਟਰ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹ ਵੀ ਕਰਕੇ ਚੁੱਕਿਆ ਨਾ ਸਿੱਖੇ ਹੋਇਆ, ਆ ਜਿਹੜਾ ਤਸੱਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਔਰ ਪਰਸੋਂ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਪੇਪਰ ਹੈ, ਅੱਜ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਨਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਲਿਆ। ਆਪ ਸਾਈਕਲ ਆਪਣੀ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਾਲ ਲਈ, ਨਾਲੇ ਕੈਨ ਵੀ ਕੈਰੀ ਕਰ ਲਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯਾਰ ਮੌਸਮ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਬਾਦਲ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਏ ਰਸਤੇ 'ਚ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਏ, ਖੈਰ ਦੁਆ ਤੇ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਬਾਰਿਸ਼ ਨਾ ਹੋਏ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਆ ਜਾਈਏ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋ ਜਾਏ ਜੀ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਛਾ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਜੋ ਵੀ ਹੋਏਗਾ। ਜਨਾਬ ਤੇ ਹੁਣੀ ਮੈਂ ਉਸ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਵਾਂ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰਾ ਸੈਂਟਰ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆਉਣੀ, ਖੈਰ ਇੱਥੇ ਪੁੱਛ ਕੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਹੁੰਚਦਾ ਔਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਵਾਂ। ਇਹ ਵਾਲਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਸਕੂਲ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਗੌਰਮੈਂਟ ਹਾਈ ਸਕੂਲ 47 ਸ਼ਿਮਾਲੀ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸੈਂਟਰ ਸਾਨੂੰ ਕਨਫਰਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹੀ ਸੈਂਟਰ ਆਪਣਾ, ਹੁਣ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਪਾਣੀ ਭਰਦੇ ਹਾਂ। ਦੋ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਲਈ ਹੋਈ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਚਲੋ ਕਨਫਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਔਰ ਸੈਂਟਰ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ। ਆਪ ਤਾਂ ਹੁਣੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਨ ਰੋਡ ਹੈ, ਟੋਪ 'ਤੇ ਮੇਨ ਰੋਡ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੇਨ ਰੋਡ 'ਤੇ ਇਸੀ ਦੀ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਗਲੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਚਲੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਨਾ ਪਾਣੀ ਭਰਾਂਗੇ ਫਿਲਟਰ ਤੋਂ, ਫਿਲਟਰ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਂ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਚਲੋ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ, ਗੂਗਲ ਨਹੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਨੂੰ ਭਟਕਾਇਆ ਸੀ ਔਰ ਗੂਗਲ ਨੇ ਸਹੀ ਰਸਤਾ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਵੀ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਪਈ। ਸੁਬਹ ਸੁਬਹ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਅਤੇ ਰਸ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਸਕੂਲ ਬੱਚੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਤਦ ਕਰਕੇ ਰਸ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਬੱਚੇ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਹਮਣੇ ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਵੀ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ, ਰੋਡ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਕੇ ਬੱਚੇ ਹੀ ਬੱਚੇ ਨੇ ਸੁਬਹ ਸੁਬਹ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਆ ਗਏ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਜਿਹੜੇ ਕਾਰ ਨੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਦੀ ਤਰਫ ਰੋਡ ਸੀ, ਉਸ ਤਰਫ ਸੀ ਅਸੀਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਨਾਬ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਸਤਾ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ। ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਆਇਆ ਸੀ ਫਿਲਟਰ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ ਕੁਛ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਘੋੜਾ ਹੀ ਮਿਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਮੌਸਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਵਾਪਸ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਫਿਲਟਰ 'ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਪਾਣੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਘਰ ਆਪਣੇ ਚੱਲਾਂਗੇ, ਕਾਫੀ ਅੱਗੇ ਆ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਮੈਂ। ਜੀ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੇਤ ਨੇ, ਔਰ ਦੂਰ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਘਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ, ਸਾਹਮਣੇ ਉਹੀ ਰੋਡ ਹੈ ਫਿਲਟਰ ਵਾਲਾ, ਆਪਣਾ ਪਾਣੀ ਜਿੱਥੋਂ ਲੈਣਾ ਸੀ ਇੱਥੋਂ ਰੋਡ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੋਡ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਵਾਲ ਟਰੈਕ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ।
ना तो पानी भर के मैं कैरी कर लिया हूँ, लेके चल रहे कार और मैं थक भी बहुत ज़्यादा गया हूँ। आप जर्नी अपनी दोबारा तो स्टार्ट हो चुकी है जी, पीछे ही कदर कैन है और मौसम अच्छा है यार, बिल्कुल भी बोरिंग वाला सफ़र नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, मज़ा आ रहा है और सुबह सुबह का टाइम है तब करके मैं ज़्यादा फ्रेश हूँ। कुछ जनाब एक उंगली नाल मैं साइकिल चला रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ एक उंगली नाल। तो वड्डी गल है कि मूड अच्छा रखना है ताकि साड़ा सारा दिन अच्छा गुजरे। मेरे पीछे कभी इन्ने ढेर सारे गड्डू लगे होंगे थे लेकिन इस क्रेन ने सब कुछ खत्म कर दिया है। और तुम्हें मजे की गल दसा, बारिश शुरू हो गई है, नज़र नहीं आ रहे कैमरे से लेकिन उन्हें कतरे गिरने शुरू हो गए ने, तो जल्दी तो कार की तरफ चलने, मैं ऐसी यू टर्न लेना सी वो सामने ना नाले है जगह देखनी सी। टर्न लेकर अस आ गए अपनी साइड से और बारिश वाला मौसम लगता सीरियस होता जा रहा है। सूरज में तुम देखो कवर कर लिया बादलों ने बिल्कुल, और कनिया इस तरह तेज़ हो रही ने। अब आफ्टर अ लॉन्ग टाइम आर असी पहुँच चुके हैं अलहमदुल्ला, और बारिश कनिया रुकियाँ सी जड़ियाँ पै रही थी, मैंने तो एक बजे तो डर पै गया, मैं कह लो जी अच्छे गिले होकर घर पहुँचना, लेकिन अलहमदुल्ला बारिश बंद हो गई। आप मौसम हो गया बड़ा ही खूबसूरत, हवा चल रही है सुबह की, शायद मैं तुम्हें दस दिया हाँ जी जा रहा हूँ मैं भी जा रहा हूँ। अच्छा तो हवा चल रही है जी सुबह की, खैर कपड़े वगैरह चेंज किए ना मुनी, मैं जा रहा हूँ पकौड़े लेने वास्ते, काफ़ी देर हो गई मैं ब्लॉग नहीं बनाया, तकरीबन 3 से 4 घंटे मैं ब्लॉग एक क्लिप भी नहीं बनाया। दसना यह चाह रहा हाँ कि टाइम हो गया एक तकरीबन एक फोन वाले ने, तो टाइम तुम देख लो की हो गया, बाकी मौसम ने दिन बड़ा ही खुश कर दिता है। ट्रक गुजर रहा ना ये पीछे टोक्यो जिता हुआ, दूसरा ट्रक है एक्सीडेंट हो जनाब जलेबी थे आओ सब बिस्मिल्लाह रल मिल के खाने, पकौड़े वगैरह मैं घर दे दिते सी, ते उस तो बाद ना जी उन्नी अजान हो गई सी जोहर दी, मैं जा रहा मैं नमाज़ पढ़ने वास्ते मस्जिद, बाकी सारे खाना खा रहे हैं और मैं नमाज़ पढ़ने जा रहा, तो मैं भी उन्नी घर जाके खाना खावगा। मैं थोड़ा जहा नाश्ता भी लेट किया 11 बजे, उस तो बाद भूख नहीं तक थी। व्यू चेक करो यार किन्ना ज़बरदस्त जहाँ व्यू आ रहा भाई, तो सामने रही जी अपनी प्यारी जी मस्जिद और चल के जमात पढ़ने, बाकी व्यू तो सुबह का इस तरह का ही है, तो मैं दिखाई जा रहा हूँ थोड़ी देर बाद। नाम नमाज मैं पढ़ ली है और नहीं मैं घर जा रहा, मैं तो गल असी कर रहे इस व्यू दी, इस खूबसूरत हवा दी, ठंडी ठंडी हवा, दरअसल ना बड़े दिनों बाद ए वाला मौसम देखने को मिले, इस करके एक्साइटमेंट जरा ज़्यादा है और इंजॉय करने भी मज़ा आया यार। हुनी असी आए सी छत जी पर्दा खोलन वास्ते जी, और टूट भी गया एक साइड तो परदे का भी कोई नहीं है, सुबह की जिनी तेज हवा चल रही थी ना तो टूट गया, तो कोई गल नहीं खैर है, और हुनी जड़ना जी कल इंशाल्लाह जुड़ेंगे, आ जाओ भाई कुड़ी यार नहीं आ जाओ भाई, अपनी छत की हालत बहुत ज़्यादा खराब हुई हुई है, तो खाने वाली नहीं इंशाल्लाह किसी ब्लॉग से साफ करेंगे फिर तुम दिखाऊंगे। जनाब अपने को एक गुड न्यूज़ है, गुड न्यूज़ यह है कि माशाल्लाह अपनी सीढ़ियाँ जिस तरह पता डिवेलपमेंट हो रही है इस तरह, तो माशाल्लाह न्यू बेबीज आए हैं, 2 बेबीज, मैं क्या चलो यार व्यूअर्स में दस दिए 2 बेबीज आए हैं, उन्हें वो दिखा तो नहीं असं सकते कि जिस टाइम बेबी छोटा होंगे ना दिखाना नहीं चाहिए वैसे भी, खैर उन्हें इस बगीचे भी है उस तरफ भी है, और माशाल्लाह उसे जी 4 बच्चे ने ना 4 तकरीबन अंडे हैं, सिर्फ इस बगीचे भी अंडे नहीं है और ऐसे सिर्फ 1 बच्चा है, बाकी माशाल्लाह सारे अंडे भी हैं और वो कॉर्नर में बच्चा भी है। वाइट वाली बैठी हुई है जाके चिड़ी ना बिच कुजी, तो लेकिन पता नहीं ए अंडे की तो देगी, मैं स्पेशली ए इंतजार कर रहा हाँ कि एदी जड़ी नस्ल होगी, देखना चाहते कि वो किस रंग की होएगी, खैर नहीं जड़ा ना जी भाजा वगैरह तो इन्होंने डालिया हुआ है, पानी भी है। आज तक ब्लॉग कर दें तो जो वीडियो पसंद आई तो जल्दी तो वीडियो लाइक कर देना, चैनल में सब्सक्राइब कर देना, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग से और कुछ नया करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।